السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ۔ محترم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان سرفراز فیضی اور آپ کا استقبال کرتا ہوں پروگرام میں جس کا نام ہے ہمیں زمیں کے مسائل پہ بات کرنی ہے۔ محترم ناظرین، زمیں کے مسائل بہت سارے ہیں، ان بہت سارے مسئلوں میں ایک بہت بڑا مسئلہ جو درپیش ہے وہ ہے مسلمان لڑکیوں کے ارتداد کا فتنہ۔ اس فتنے پر، اس کے عواقب پر، اس کی سنگینی پر ہم نے پچھلے اپنے دو ایپیسوڈ میں گفتگو کی ہے۔ اس فتنے کے اسباب کیا ہیں، یہ فتنہ اتنی تیزی کے ساتھ کیوں پھیل رہا ہے، یہ جو لہر فتنے کی اٹھی ہے اس کے پیچھے کون سی چیزیں کار فرما ہیں، انشاءاللہ تعالی اس موضوع پر ہم آج کے اس ایپیسوڈ میں گفتگو کریں گے۔ ہمیشہ کی طرح ہمارے مہمان علماء کرام اس وقت ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں، سب سے پہلے میں ان کا استقبال کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ اسد اعظمی صاحب، آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ پچھلے ہمارے دو ایپیسوڈ میں گفتگو ہوئی کہ ارتداد کی یہ جو لہر اٹھی ہے یہ بہت سنگین لہر ہے اور اس کا مقابلہ کرنا بہت ضروری ہے۔ اب مقابلے کے لیے سب سے پہلے تو یہ ضروری ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ اسباب کیا ہیں اس فتنے کے اور اس کا تدارک پہلے کیا جائے، تو آپ کی نظر میں کیا اسباب ہیں؟ دیکھیے، اس فتنے کے اسباب کئی ایک جی زیادہ ہیں، لیکن اہمیت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ان میں ایک ترتیب بن سکتی ہے۔ ایک بڑا سبب جو فی الحال سامنے نظر آ رہا ہے وہ ان بچیوں کو جو گھر سے ضرورت سے زیادہ آزادی ملتی ہے۔ دیکھیے، ہمارے اسلامی نقطۂ نظر سے دیکھا جائے تو عورتوں کا مقام گھر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مردوں کو اور عورتوں کو دو الگ الگ صنفیں بنائی ہیں، دونوں کے اندر جسمانی اعتبار سے، ذہنی اعتبار سے اور بھی بہت سارے اعتبارات سے فرق رکھا ہے۔ اسی لیے مرد مرد ہے، عورت عورت ہے، مرد کی ذمہ داریاں الگ ہیں، عورتوں کی ذمہ داریاں الگ ہیں۔ بنیادی چیز یہ ہے کہ عورتوں کو زیادہ وقت گھر میں دینا ہے، بوقت ضرورت باہر بھی نکلنے کے لیے ان کو اجازت ہے، بالکل پابندی بھی نہیں ہے، البتہ اس کے کچھ آداب، کچھ حدود بتلائے گئے ہیں۔ لیکن آج دیکھا یہ جاتا ہے کہ یا تو سرپرستوں کو ان آداب اور حدود و قیود کا علم نہیں ہے، یا علم ہوتے ہوئے ماحول کے دباؤ میں آ کر کے وہ کچھ کر نہیں پا رہے ہیں۔ اسی وجہ سے بہت پہلے میں نے کسی مغربی مفکر کا یہ پڑھا تھا قول، کہ وہ لکھتا ہے کہ ہمارے زمانے میں لڑکوں پر جتنی پابندی رہتی تھی اب لڑکیوں پر اتنی پابندی نہیں۔ تو یہ سوچنے کے، یعنی مغرب والے بھی اس کو محسوس کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک بنیادی سبب یہ ہے کہ جب بھی عورت، لڑکی ہو چاہے کوئی بھی ہو، گھر سے باہر نکلے گی تو وہ ایک مسئلہ، جیسے حدیث میں کہا گیا ہے کہ المرأت عورت فإذا خرجت استشرفها الشیطان، کہ عورت سراپا حفاظت کے ساتھ رکھنے کی چیز ہے، چھپانے کی چیز ہے، جب بھی وہ گھر سے باہر نکلتی ہے تو شیطان تاک جھانک میں لگ جاتا ہے۔ تو آپ دیکھیے، جو عورتیں گھر میں زیادہ رہتی ہیں، جو عورتیں پردے کے ساتھ نکلتی ہیں وہ محفوظ رہتی ہیں، اور جو بے حجابی میں ہیں اور زیادہ نکلتی ہیں اور کوئی ان کے اوپر کوئی نگرانی نہیں ہے تو اس طرح کے معاملات کا شکار، اختلاط کے ماحول میں جاتی ہیں، اختلاط کے ماحول میں جاتی ہیں، اس کو محبت جو ہے اوپر۔ اور آپ جانتے ہیں کہ وہ جو حدیث میں کہا گیا کہ استشرف الشیطان، اللہ تعالیٰ نے دونوں صنفوں کے اندر کشش رکھی ہے، مردوں کے اندر عورتوں کے لیے، عورتوں کے اندر مردوں کے لیے۔ اسی لیے دونوں کو یہ حکم ہے کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم، اور قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن۔ اس طرح کی تعلیمات کو اگر نظر انداز کیا جائے گا تو اسی طرح کے دروازے کھلیں گے۔ جی، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اسباب ہیں جو ہمارے۔ عبد الشکور صاحب، آپ کیا سوچتے ہیں؟ ارتداد کی جو لہر ہے یا جو لوگ ارتداد کا شکار ہو رہے ہیں، اس میں خواتین ہوں چاہے وہ لڑکے ہوں، اس میں بہت ساری وجوہات ہیں، بہت سارے اسباب۔ اس میں ایک بنیادی وجہ جو اور اسباب کے ساتھ مل کر جو اس کا اثر ہوتا ہے، دین سے دوری، دین سے دوری اور بچیوں کی اور بچوں کی دینی تربیت نام۔ اور دینی تربیت میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت، یہ اہم چیز کہ اللہ تعالیٰ سے محبت کرنا۔ بچپن سے اگر کسی بچی کے دل میں، کسی بچے کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت ڈال دی جائے، اس کی عظمت کا تصور ڈال دیا جائے، اور اس کے فرما بردار ہونے کا تصور، کہ اللہ، اس کے رسول جو حکم دے ہم اپنی زندگی
उन्हीं खतूत पर गुजारेंगे वैसे ही, और उससे सरे मुंह इन्हराफ नहीं करेंगे। अगर ये जज्बा पैदा कर दिया जाए, खासतौर से मैं कहता हूँ कि बाज़ दफ़ा मोहब्बत का जज्बा बहुत जरूरी, अल्लाह से मोहब्बत, उसके रसूल से मोहब्बत, इस्लाम से मोहब्बत, दीन से मोहब्बत, नबी से मोहब्बत, सहाबे कराम से मोहब्बत, महातुल मोमिनीन से मोहब्बत, क्योंकि मोहब्बत जो है इंसान को पैरवी करने पर आबादा कर। जी जी, उनके नक्शे कदम पर अगर आप इंसानों की बात लें, जैसे अल्लाह के रसूल हैं, सहाबे कराम, सहाबियात, तो उनके नक्शे कदम पर चलने पर आमादा करती है, जज्बा पैदा करती है कि अगर जो मेरा महबूब है, जिससे मैं मोहब्बत करता हूँ, अगर उन्होंने कोई ज़िंदगी गुजारी है तो मैं उन्हीं के नक्शे कदम पर चलूँ। और मसला ये है कि सिर्फ यहाँ तरबियत बच्चियों की या बच्चों ही का मसला नहीं है, हम तो ये देख रहे हैं कि वालिदैन ही की तरबियत नहीं है, वालिदैन ही को अपने दीन की बुनियादी बातें नहीं मालूम है, क्या हलाल है क्या हराम है। जैसे शेख ने जिक्र किया कि पर्दे के मसले के बारे में क्या क़ुयूद हैं, क्या हुदूद हैं, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, किनसे पर्दा है किनसे नहीं, ये तमाम बातें अक्सर ये है कि वालिदैन ही को नहीं पता है। तो जब वालिदैन ही को नहीं पता है तो अपनी बच्चियों की तरबियत या बच्चों की तरबियत वो खुद कैसे कर सकते, ये बहुत बड़ी वजह है। बहुत अच्छी बात आपने बताई कि यानी अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत अगर सच्ची दिल में होगी तो मान लीजिए अगर किसी गुनाह से मोहब्बत टकरा भी जाती इस मोहब्बत से कम वो मोहब्बत इंसान को बचा लेगी। ज़रा सा प्रैक्टिकली बताइए, क्योंकि हम अस्बाब के साथ साथ इलाज भी देख रहे हैं, तो ये मोहब्बत कैसे पैदा हो, यानी कौन सी चीज़ है जो मिस हो रही है इसकी वजह से मोहब्बत नहीं पैदा हो रही, कैसे मोहब्बत पैदा की जाए अल्लाह की, अल्लाह के रसूल की, दीन की मोहब्बत। जैसे बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, और उसमें बुनियादी चीज़ ये है कि बचपन से ही इस बात की तरबियत कर। जी जी, यानी जब बच्चा छोटा होता है और मिसाल के तौर पर 3 साल की बच्ची हो या बच्चा हो, 4 साल का, 5 साल का, तो उसमें से तरीका ये भी हो सकता है कि उसी वक्त से जैसे माएँ जो हैं अपने बच्चों को लोरियाँ सुनाती सोते वक्त, तो लोरियाँ जो है सुनाती उसी वक्त वहीं से नबी के किस्से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की पैदाइश के किस्से, जो वाकयात मौजूद हैं, फिर आपने कैसे कुफार मक्का को दावत दी, आपके अखलाक कैसे थे, वो तमाम बातें, फिर आपने हिजरत की उसमें क्या परेशानियाँ आईं, और इसी तरह फिर मदीना में आपने ज़िंदगी कैसे गुजारी, आपके जो बाप की बातें, आपके वाकयात, आपका जो अच्छा देखिए पहले जमाने में जो है इस तरह का लोरियां सुनाना या कहानियां सुनाना वो और खास तौर पर अल्लाह के रसूल का जिक्र करना अंबिया किराम का, अब आजकल माएं जो है वो तो अब कल माएं जो है वो मोबाइल थमा करके बेफिक्र हो गई हैं। हाँ, हमारे यहाँ बल्कि लोरियां भी चेंज हो गई हैं। ये बचपन से ही अगर आप मतलब एक तरह से उनको थोड़ा सा फीड नहीं करेंगे इन चीजों को, और कुरान की अजमत क्या है, तो इसके लिए तो पहले वालदेन की भी तरबियत करनी पड़ेगी। यानी हम ये समझते हैं कि इस फितने को खत्म करने के लिए आम तौर पे मुखातब करते हैं नौजवान लड़के लड़कियों को, उसके साथ साथ हमको वालदेन की तरबियत करना पड़ेगा, क्योंकि शेख ने भी ये कहा कि जो माँ बाप जो है वो उन हुदूदों क़ुयूद से वाकिफ़ नहीं है, उन्होंने आज़ादी दी हुई है, और फिर आप भी जो बात बता रहे हैं दोनों में निकल करके ये बात आ रही है कि माँ बाप की कोताही बहुत बड़ी है वालदेन की तरफ से। यानी अगर घर का माहौल दुरुस्त हो तो इसका बहुत कम इम्कान होता है कि कोई लड़की इस तरह की फितने का शिकार होकर के। और भी असबाब पाए जाते हैं, लेकिन उन तमाम असबाब पे गौर करेंगे तो सबसे मौसर चीज जो है वालदेन की तरबियत बहुत ज्यादा मौसर होती है, क्योंकि जो भी हम असबाब देखेंगे और इलाज वो तो वालदेन ही को करना है, उसकी शुरुआत तो वालदेन ही से होगी। शेख किफायतुल्लाह साहब, आप क्या असबाब समझते हैं? क्या देखिए बहुत सारी बातें तो आ गई हैं दीन के हवाले से, अकीदे के हवाले से, एक दो चीज और भी मैं आपके सामने जिक्र करता हूँ। एक ही हमारे यहाँ रवादारी के नाम पर शिर्क बिदअत की तरदीद का सिलसिला खत्म है, यानी सेकुलर अंदाज में जैसे बातचीत होती है दीन के बारे में भी ऐसे ही बात होती है। हाँ, कि इस तरह से गुफ्तगु करो किसी को तकलीफ ना हो, जबकि कुरान बहुत क्लियर तौर पे कहता है लकुम दीनुकुम वलिया दीन, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन है, वो जो ताबीर कुल या अय्युहल काफिरून कहिए है काफिरो लाबुदु माताबुदु, ये जो फर्क किया है कुरान ने उसको उस पर उतना जोर नहीं दिया आता है सबको साथ लेके चलो। बल्कि अभी मैं एक जगह सुन रहा था यूट्यूब पे, कोई बोल रहा था कि कुरान में तो खुद है लकुम दीन हुकुम वलिया दीन, कि तुम्हारी मर्जी जो चाहे जिस दीन पर रहे, एक दूसरे को छेड़ना नहीं है, एक दूसरे के साथ कुछ करना नहीं, ठीक है, लेकिन वहाँ कुरान ये बताना चाहता है कि तुम्हारे दीन को हम नहीं ले सकते। पहले ही आते तो यही है, उसमें से हम कुछ नहीं ले सकते। ना मैं तुम्हारे माबूद की इबादत कर सकता। तो जब कभी भी घर में बात नहीं होगी, शिर्क से बेजारी नहीं होगी, तौहीद की तालीम नहीं होगी, तो बच्चा हो या बच्ची हो सबके जहन में यही होगा कि हम सब एक जैसे हैं। जबकि अंबिया अलैहिस्सलाम आए तो सबसे पहले उन्होंने तौहीद की दावत दी, बेजारी का ऐलान किया, नफरत का ऐलान किया। तो बचपन ही से कुफ्र से नफरत, कुफ्र से शिर्क से नफरत होनी चाहिए बच्चों के दिल। ये बहुत अहम बात है कि ये जो एक वला बरा और अकीदे की सही तालीम, ये हमारे माशरे यानी हमारे यहाँ दीनी तालीम की शुरुआत और इख्तिताम, मतलब कुरान पढ़ाने से शुरुआत होती है, जहाँ पर है मिजाज वहाँ पर भी,
या ज्यादा से ज्यादा ज़हन ये होता है कि कुरान पढ़ाना शुरू करना है और कुरान ख़त्म करके दीन की तालीम ख़त्म कर देनी। हालांकि देखिए सहाबे किराम के बारे में आता है कि वो अकीदा पहले सीखते थे कि तअल्लमना अल-ईमान सुम्मा तअल्लमना अल-कुरान फ़ज़दना ईमाना, कि हमने पहले ईमान सीखा फिर कुरान सीखा और कुरान सीखने से हमारे ईमान में इजाफा हो गया। यानी सहाबे किराम पहले ईमान और अकीदा सीखते थे, और हमारे यहाँ तो मकतब की या जो हमारे यहाँ मुंबई में कहा जाता है कि अरबी जो मस्जिद में पढ़ने जाते हैं वहाँ तो अकीदे की कोई तालीम है नहीं, ज्यादा से ज्यादा कुरान पढ़ना सिखा देना यही है। नहीं, मकतब में भी पहले जो मजबूत तालीम थी अकीदे की, हम लोग खुद अपना पुराना दौर देखते हैं बचपन का, तो अभी बालिग भी नहीं हुए लेकिन इतना खौफ सवार होता था, शिर्क का खौफ, गुनाह का खौफ, कि अभी मर गए तो कैसे हिसाब देंगे। यानी जो अभी बाद में पता चला पढ़ के कि अभी तो हम मुकल्लफ ही नहीं हुए थे, यानी बचपन में इतना सिखा दिया गया वला बरा और इबादत की अहमियत, और वो इतना शौक पैदा कर दिया गया कि हमें बाद में पता चला कि हमारा तो हम तो मुकल्लफ ही नहीं थे अभी, जितना उस दौर में सिखा दिया गया। लेकिन आज बच्चों को तालीम नहीं दिया रही। तो मेरे ख्याल से बच्चों को अगर आप शिर्क और तौहीद का मतलब पूछ रहे तो नहीं बता पाएंगे। नहीं, नहीं बता पाएंगे। और ये तो मैं बच्चों की बात कर रहा था कि लड़के लड़कियों को अकीदे की ये मजबूत तालीम नहीं होती है, और बड़ों के ताल्लुक से भी हमारा यही हाल। हम जब प्रोग्राम करते हैं, लोगों को सिखाते हैं, खुतबा देते हैं, तकरीर करते हैं, तो रवादारी के नाम पर इन सब चीज़ों पर खुल के बात नहीं करते कि शिर्क से पूरी तरह से हमारा ऐलान बरात हो या जो है तौहीद की अजमत हो। इसके अलावा लेन देन के जो बहुत सारे ऐसे मामलात आते हैं, जैसे दिवाली के मौके पे जो त्यौहार आते हैं, उसमें एक दूसरे के साथ ऐसी शराकत होती है कि वहाँ भी नफरत ख़त्म हो जाती है। तो ये हमारे यहाँ रवादारी पर तालीम इतना ज़्यादा हो गई कि जो बेजारी की तालीम है वो रही नहीं गई, सिर्फ शिर्क से बेजारी की तालीम ख़त्म हो गई है उसके। बल्कि आप देखिए, मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि कम अज़ कम पहले हमारे कॉन्फ्रेंसें होती थी तौहीद के नाम से, अजमत तौहीद कॉन्फ्रेंस और इस तरह की, अब सिर्फ जो है वो इंसानियत के नाम पर ही कॉन्फ्रेंसें होती हैं। यानी हम लोगों ने रवादारी रवादारी के चक्कर में वो जो अकीदे की बुनियादी तालीम थी उसको कहीं पसे पुष्ट डाल दिया है। ये बहुत अहम बात है कि अकीदे की तालीम। अच्छा, फिर आपने शुरू में जो बात कही थी वो भी यहाँ पर भी वो हो जानी चाहिए कि जो नवाकिज़ इस्लाम की तालीम है अकीदे में, वो तो बिल्कुल नहीं, वो तो आप पढ़ाया ही नहीं जा रहे, सिरे से जानते तक नहीं। एक किसी एक नवाकिज़ इस्लाम में तो सैकड़ों चीज़ें और उसकी तलखीस करके आजकल 10 चीज़ें पढ़ाने का एक रवाज। मैं जो हमारे नाजरीन ने शुरू के एपिसोड नहीं सुने उनको मैं बता दूं कि नवाकिद इस्लाम यानी वो चीज़ें जिनसे बंदा इस्लाम से खारिज हो जाता है, तो उसकी तो बिल्कुल से तालीम ही नहीं हमारे यहाँ पर, बिल्कुल सिरे से तालीम नहीं है। तो ऐसे हालात में क्या होगा? तो ना बच्चों को ये तालीम दी जा रही है, ना बड़े लोगों को तालीम दी जा रही है, तो अंदर से वो मजबूत नहीं। इसके अलावा और यानी दोनों बातें जो हुई हैं अभी यहाँ इस मजलिस में, उसमें खुलासा ये निकले कि ना इल्म की सतह पर दीन से कोई ताल्लुक है, ना अमल की सतह पर दीन से कोई ताल्लुक। तो जाहिर सी बात है कि आपने जो कहा कि मोहब्बत दीन की होनी चाहिए, तो भाई दीन की मोहब्बत दो ही सतह से होगी, या तो दीन का इल्म होगा तो मोहब्बत होगी, या तो दीन पर अमल होगा तो मोहब्बत होगी। तो जब इल्म भी नहीं है, अमल भी नहीं है, तो मोहब्बत कहाँ से पैदा होगा? अच्छा, आपने अकीदे की तालीम की बात की, एक चीज़ ये भी देखने में आ रही है कि एक तरफ जो तालीम होनी चाहिए वो नहीं हो रही है और उसके बरअक्स माकूस तालीम हो रही है, उल्टी तरबियत हो रही है। घर में फिल्में देख रहे हैं, टीवी चैनल्स पे जो है सीरियल देख रहे हैं, और वहाँ से जो तालीम मिल रही है वो तो ये तालीम मिल रही है कि सारे मजहब बराबर हैं, सारे अदियान बराबर हैं, जिसमें बाकायदा शिर्क की तालीम हो रही है। शिर्क, अरे यहाँ तक कहा जा रहा है कि इबादत करने में बंदा आज़ाद होना चाहिए, चाहे मंदिर में चाहे मस्जिद में जाए, जहाँ उसकी मर्जी, तुम कौन होते हो रोकने वाले, ये इस तरह की बोली। हाँ, सब वही है, खाली नाम तब बदले हुए। ये बहुत आम डायलॉग है कि सब तो सब उसी की इबादत करते हैं, बस नाम अलग अलग है, इस तरह की तालीम दी जा रही है। असबाब ये सही है कि एक तो दीनी तरबियत नहीं है, आपने कहा उसके मुकाबले में जो फिल्म है, सीरियल्स हैं, प्रोग्राम्स जितने होते हैं, और जो माहौल है वो इस तरह का बनाया जा रहा है कि रवादारी के नाम पर एक तरह से बददीनी को या लादीनियत को फरोग देना, तो उसका असर जो है कुछ एक लादीनियत या गैर मजाहिब की तालीम जो है वो बच्चों के जहन में। हाँ, बच्चा किसी नहीं, बच्चे आप जो एलीट तबका है उसको तो आप जाने दें, वो तो बहरहाल दीन से बहुत दूर है। जो हमारे यहाँ पे झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाला तबका है, उनके बच्चों को आप देखिए, वो हमारे यहाँ होली आती, दिवाली आती, उसमें देखिए बच्चे क्या है, उनको कोई तफरीक नहीं है मुसलमानों के और गैर मुस्लिमों के त्योहारों में। एक और चीज है, इख्तलाफ को, ये इत्तेहाद की बात करते हैं ना, कि ऐसी कोई बात मत करो जिससे इंतशार हो इख्तलाफ, तो ये इसकी शुरुआत छोटे छोटे मसाइल से होती है। जैसे आमिर रफीउद्दीन का है तो कहेंगे जैसे क्यों झगड़ा कर रहे हो आपस में, तो यहाँ से इख्तलाफ खत्म किया, उसके बाद और थोड़ा तरक्की करके आगे जाएंगे। हाँ, जो बड़े बड़े इख्तलाफात वहाँ भी बात करो, और थोड़ा तरक्की करके जाएगा तो कहेगा दीन के जो इख्तलाफात इसमें भी बात मत करो। जी, जी, जी। तो इख्तलाफ पर बात करना यानी हक और बातिल क्या है उसकी खोज करना,
उस तक पहुंचने की कोशिश जो है इसके खिलाफ नफरत का माहौल नहीं बनाना चाहिए। तो जब ये फैजा काम की जाती है ना कि इख्तलाफ पे बात मत करो, तो शुरुआत तो बहुत छोटी छोटी चीजों से होती है, लेकिन आगे चल के रवादारी के नाम पर, अदम इख्तलाफ के नाम पर कहां कहां उसको पहुंचा, बातिल गायबी कर दिया गया है। यानी तालीम ये है कि दुनिया में कुछ भी बातिल नहीं है, जो भी ये सब हक है और उसका नुकसान। जबकि दीन का, इस्लाम का जो पैगाम आया, कुरान, नए नबी आए, तो नए नबी के आने का मकसद ही यही होता है कि जो इस वक्त चल रहा है उसे इख्तलाफ किया जाए, उसको रोका जाए, यानी जो गलत तालीमात हैं उसको खत्म किया जाए और जो सही तालीमात हैं उनको आगे किया जाए। तो अगर कोई दावत का काम करना चाहता है, दीन सिखाना चाहता है, उसका ज़हन यही होना चाहिए कि जो चीज़ें गलत हैं उनको गलत कहा जाएगा और जो सही है वो उनको बताया जाएगा। लेकिन अब हम लोगों की खिदमत, इंसानियत की खिदमत, जो भलाई का काम करना चाहते हैं, इस अंदाज से कि हम किसी को टोके मत कि आप गलत कर रहे हैं, तो अब किसी को गलत दीन दिखता है, चाहे मुसलमान से शादी करे, गैर मुस्लिम से शादी करे, इस मजहब में रहे, उस मजहब में रहे, जैसे सरनेम चेंज कर देते हैं, ऐसे इस मजहब चेंज करना हो गया है कि जब मर्जी आप गजट पेपर बनाओ चेंज कर दो सरनेम, जब मर्जी आप मजहब चेंज कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। मिल्लत की हुदूद खत्म कर दी गई ना, जो मिल्लत की हद है, मुस्लिम मिल्लत, काफिर मिल्लत, वो हदें खत्म कर दी गई हैं। तो जब वो हदें खत्म कर दी जाएंगी तो उसमें फिर यही मामला होगा। शेख, ये ज़रा वला बरा इसके बारे में कुछ बताएं आप, ये क्या इस्लाम का कॉन्सेप्ट क्या है? वला और बरा का मतलब ये होता है कि हम अपने दीन से, अपने मज़हब से, अपने अल्लाह से, अपने नबी से मोहब्बत रखें, अकीदत रखें, उनको फॉलो करें, और जो चीज़ें इसके अपोजिट हैं, शिर्क है, कुफ्र है और मासियत है, उनसे नफरत करें और उनको नापसंद करें। तो ये चीज़ हमारे अलहुब्बु फिल्लाह वल बुग़्ज़ु फिल्लाह भी इसको कहा जाता है कि किसी चीज़ को हम पसंद करते हैं तो अल्लाह वास्ते पसंद करते हैं और किसी चीज़ को नापसंद करते हैं तो अल्लाह वास्ते, यानी अल्लाह को जो चीज़ें पसंद हैं हम वही चीज़ पसंद करते हैं। उसमें बुनियादी बात शिर्क व कुफ्र की है, सबसे बड़ा गुनाह हमारे नज़दीक वही है। तो अब शिर्क व कुफ्र और फिर जो लोग शिर्क व कुफ्र में मुलव्वस हैं उनको, और मतलब ये कि नापसंद करने का मतलब है कि हम उनसे, हमको कोई दुश्मनी है, कहने का मतलब है कि उनके इस फेल को हम नापसंद करते हैं। रह गया है कि बहसियत इंसान के, ये हमारी उनके तालुक से जिम्मेदारी, उसने सुलूक से नहीं रोकते, लेकिन उनको हमारी जिम्मेदारी ये है कि अगर वो गलत राह पर जा रहे हैं तो हम दावत का काम करें, उनको बतलाएं कि भाई ये रास्ता सही नहीं है, लेकिन दावत के भी असालीब है, उनका भी तरीका है। तो ये चीज़ वला बरा, ये भी जैसे अभी ये सब बातें आईं कि जिस तरह से और चीज़ें एकदम हटा दी गई हैं बस मंजर से, वैसे ही ये भी है। आप देखिए ना कि अगर वही लड़की जो किसी काफिर और गैर मुस्लिम लड़के से शादी के लिए तैयार हो गई, शायद वो किसी जानी लड़के से शादी नहीं करेगी जी, क्योंकि जिना के बारे में एक तसव्वुर बुराई का वो जहन में है, वो किसी शराबी लड़के से नहीं करेगी, वो किसी चर्सी लड़के से शादी नहीं करेगी, क्योंकि उनके गुनाह होने का एक तसव्वुर है जहन में। लेकिन कुफ्र जो इन सबसे बहुत बड़ा गुनाह है, शिर्क जो इन सबसे बहुत बड़ा गुनाह है, उसके गुनाह होने का तसव्वुर इसके जहन में नहीं है कि ये भी गुनाह है। अच्छा ये देखिए शेख, हमारे यहाँ एक बात ये भी है ना कि बाज़ एक, क्योंकि मसालिक के इख्तिलाफ तो ही हैं, तो बाज़ एक मसालिक में आपको ये देखने में मिलेगा कि वो मुखालिफ मसलक के खिलाफ तो उनके यहाँ पे बहुत कुछ है। जी जी, उस पर खूब तकरीरें हैं, उस पर खूब मवाद है, उस पर खूब तरबियत हो रही है, लेकिन शिर्क व कुफ्र के खिलाफ उनके यहाँ पर कुछ नहीं है। ये एक उसकी वजह है कि खुद उनके यहाँ शिरकिया और कुफ्रिया अमाल है। जी जी, वो मजबूर हैं, वो कैसे उसकी तरदीद करें। ये भी बात है, बल्कि उनके यहाँ अगर कोई कभी कभी हिम्मत करता है, बंदा खड़ा होकर बोलता है, उसको बिठा दिया था। आज वीडियो से आप देख सकते हैं जी जी, कई लोगों ने उन्हीं ग्रुप में कई लोगों ने खड़े होकर कोशिश की कि हम इस्लाह करें, लेकिन उनको स्टेज से हटा दिया जाता है, उनको बोलने का मौका नहीं दिया जाता। जी जी। अच्छा एक और चीज मेरे जहन में आ रही थी कि एक जो बहुत बड़ा मौजू है जो हम लोगों से छूट रहा है, मतलब हम लोग स्टेज पे उसको नहीं उठाते, वो तशब्बो। हाँ। तशब्बो भी लगियार का है जी, भी बहुत अहम। तो इस्लाम ने इतना रोका है मुशाबियत इख्तियार करना, बचपन से लेकर वफात तक। और शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने इस मौजू को बहुत सीरियस लिया है और बहुत अहम मालूमात जमा की। उनकी किताब है ना इख्तिज़ाउ सिरातिल मुखालफत असहाबिल जहीम। तो इस सूरह फातिहा का आखिरी हिस्सा आप देखें, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम फिर गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़ालिम। तो सिराते मुस्तकीम तक जाने के लिए जरूरी है कि जो अग़यार हैं उनके तौर तरीके से बचा जाए। इसी की हम दुआ करते हैं सूरह फातिहा में। तो ये पूरी जिंदगी में आप देखेंगे बचपन से लेकर हत्ता की कब्र तक कदम कदम पे रोका गया है कि दूसरों की नक्काली ना करें, उनके शार की कॉपी ना करें। यानी वाकईतन अगर सूरह फातिहा भी अच्छे से समझ जाए कोई लड़की
तो वो कैसे, यानी जिनके रास्ते पर चलने से हम सुबह शाम अपने दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमको बचा, वो उसमें शामिल हो जाए खुद, ऐसा कैसे हो? तो ये चीज भी, इसकी भी तरगीब होनी चाहिए, तालीम होनी चाहिए कि हमें दूसरों के कल्चर को अडॉप्ट ना करें हर चीज। अच्छा, उसका एक नफ्सियाती भी मामला है ना, कि जैसे मतलब एक आम लड़की का मिजाज देखे, अगर उसके घर एक तशब्बो की बात आ रही है, मसलन दाढ़ी रखना, अब कोई लड़की अगर ऐसे ही माहौल में रही है जहां मर्द जो है वो दाढ़ी रखते हैं, तो वो बगैर दाढ़ी वाले मर्दों को घिनाएगा, उसको कबूल नहीं करेगी, नहीं है ना। लेकिन अब क्योंकि वो खुद ऐसे माहौल में पड़ी पड़ी है जहाँ उसके घर में कोई दाढ़ी नहीं रखता है, तो फिर वो तो जब उसकी शादी का ऑफर आएगा, मतलब ये बात मैं इससे पहले भी कई मरतबा कह चुका हूँ कि ये जो हमारे इर्तिदाद का फितना शुरू हुआ, ये तो हमको उस वक्त महसूस कर लेना चाहिए था जब मुसलमान लड़कियां बोल रही थी कि मैं दाढ़ी वाले मर्दों से शादी नहीं करूंगी। यानी दाढ़ी नहीं रखना समझ में आता है कि गुनाह है, पर दाढ़ी को नापसंद करना तो कुफ्र है ना, ये दाढ़ी सुन्नत है अल्लाह के नबी, उसको नापसंद करना कुफ्र है। तो हमको वहीं पर महसूस करना चाहिए था कि ये दाढ़ी को नापसंद कर रही है, ये किस रास्ते पे जा रही है, वहां हमने महसूस नहीं किया। तो कल वो दाढ़ी को नापसंद करती थी, आज दाढ़ी वाले के दीन को नापसंद कर रही है। तो वो ये बहुत शेख ने एक अहम बात बताई कि जो मुसलमानों का कल्चर जो है, जो तहजीब उनकी होनी चाहिए, जो एक शनाख्त होनी चाहिए, तो शनाख्त के एतबार से अब एक काफिर और एक मुसलमान अब कल्चरल एतबार से एक जैसे हैं। तो भी ये होता है कि लड़की को एक कल्चर से निकल के दूसरे कल्चर में जाना तो उसको फिक्र होगी ना, लेकिन उसको तो ऐसा लगता है कि जैसा हम मुसलमान है वैसा काफिर है, क्योंकि कल्चर दोनों का सेम हो गया, एक जैसा हो गया ग्लोबलाइजेशन। सूरत हाल ये कि शनाख्त के लिए जो है, अगर एक आदमी मर जाए, कई लोगों की मौत हो जाए, तो देख के नहीं पता लगा सकते कौन मुसलमान है कौन नॉन मुस्लिम है, ये सूरत हाल है आज। तो ऐसा हमारा जीने का अंदाज ऐसा होना चाहिए कि हमारा वजूद बता दे कि हम किस मजहब को मानने वाले हैं। उसमें जैसे एक सबब ये भी था, सबब ये भी है कि जो तबीयत है कि जिन में बात आई थी कि आज मादियत परस्ती का दौर। अब वालिदैन जो घर में बातें करते हैं उमूमन वो पैसे ही की बात होती है या मुस्तकबिल की बात होती है, फ्यूचर ब्राइट होना चाहिए, अच्छी पढ़ाई की बातें की जाती हैं, दीनी तरबियत नहीं है, यानी हमारी असल कामयाबी जो है जन्नत का हुसूल है, तमाम बातें नहीं बताई जा रही, बल्कि सिर्फ पैसा, दीन मौजूद ही नहीं रह गया घर में, गुफ्तगू का मौजूद नहीं जा रहा है कि पैसा कैसे कमाया जाए, बच्चे के जहन में जो ही मादियत परस्ती की, अगर शादी करना हो तो ऐसे लड़के से जो मालदार हो, बहू ढूंढनी हो तो मालदार चाहिए, दामाद चाहिए तो मालदार चाहिए, सिर्फ पैसा पैसा, पैसे कैसे बढ़ाया जाए, तिजारत कैसे की जाए, तमाम बातें। जब आप ये जहन लड़की का बना देंगे कि दुनिया में सबसे अहम चीज पैसा ही है, तो अब लड़की ऑटोमेटिकली जो है उसके फितरी तौर एतबार से वो देखेगी पैसा कहाँ मिल रहा है। जब पैसा ही मतमईन नजर बन गया तो जहाँ पैसा ज्यादा मिलेगा वहां जाएगी, अगर उसके सामने कई लड़के शादी के लिए हैं किसी भी एतबार से, तो वो देखेगी पैसा किसके पास ज्यादा है, उस वक्त दीनदारी की अहमियत उसके पास उसके जहन में नहीं रहेगी, वो पैसे को दीनदारी पर तरजीह देगी। तो ये भी जहन में देखना चाहिए कि बहुत ज्यादा अपने बच्चों की तरबियत इस ढंग पे नहीं करना चाहिए कि वो पैसे को अपना माबूद बना दें, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, बल्कि असल दीन की मोहब्बत, दीन की वक़ार, दीन का मुकाम मर्तबा बच्ची के दिल में भी बच्चे के दिल में भी ये रखना चाहिए और बढ़ा कर रखना चाहिए। और पैसे की ठीक है, पैसा कमाना एक हमारी इंसानी ज़रूरत है, लेकिन उसी को मतमईन नज़र बना दिया जाए, ज़िंदगी का मकसद वही बना दिया जाए, और जैसे दुनिया एकदम चली जा रही है पैसे के पीछे, वैसे हम अपने बच्चों को ना कमाएं। क्योंकि एक बड़ी वजह यह भी है कि मतलब अब लड़के के जहन में भी पैसा है, कहीं से भी आए लड़की के जहन में भी पैसा है, और उसी से शादी करेगी, ऐसे उसके उससे ताल्लुकात बनाएगी, जिसका ये भी होता है ना कि जितना ज्यादा इंसान का दुनिया की तरफ झुका होता है, दीन से उतना ही ताल्लुक खत्म होता चला जाता है। तो जब दुनिया और आमतौर पर जो इर्तिदाद के फितने की शिकार हो रहे हैं लोग, वो बेशतर लोग ऐसे ही हैं जिनका झुकाव दुनिया की तरफ है और दीन की वो अहमियत और कदर उनके दिलों में नहीं है जो होनी चाहिए। पूरी दुनिया में माहौल बनाया जा रहा है कि रवादारी के नाम पर, इंसानियत के नाम पर, सिर्फ इस्लाम ही नहीं, दीन के तमाम किस्म के अदियान, तो ये भी माहौल खत्म कर दिया जाए, दोनों कोई फर्क नहीं है, जो चाहे जिस तरह। अच्छा, हिंदुस्तान में लेकिन आप देखें जो रवादारी के नाम पर खासतौर पर, इस पर हम लोग इंशाल्लाह अगले एपिसोड में भी कुछ गुफ्तगू करेंगे कि मसलन अभी ये बात आई कि फिल्मों के जरिए से, टीवी सीरियल्स के जरिए से एक जहन बनाया जा रहा है रवादारी का, पर रवादारी के नाम पर हमेशा होता ये है कि जैसे फिल्में हैं सीरियल्स हैं उसमें हीरोइन हमेशा मुसलमान दिखाई जाती है, हीरो जो है वो हमेशा किसी और मजहब का दिखाया जाता है, गैर मुस्लिम दिखाया जाता है। तो रवादारी के नाम पर, अच्छा, और ये चीजें घर में बैठ करके लड़की अपने माँ बाप के साथ दिख रही है और माँ बाप को ये बात नहीं समझ में आ रही कि जो हम थ्योरी करा रहे हैं लड़की उसके प्रैक्टिकल भी करेगी घर से बाहर जाकर। तो एक तो ये कि वो तफरीक जो होनी चाहिए मुस्लिम और काफिर की, शरी नुक्ते नजर से, इस्लाम के नुक्ते नजर से, वो तो उसको सिखाई नहीं जा रही है इस्लाम और कुफर का फर्क, उसके बरक्स घर में तो वो ये देख रही है कि अगर मोहब्बत हो जाए तो मजहब और दीन की कोई अहमियत नहीं होती है, बल्कि उसके बरखिलाफ आप देखें बाज़
ऐड इस तरह के आए इस बीच में, सर्फ एक्सल का एक ऐड आया, उसमें छोटे से बच्चे को दिखाया गया कि वो मुसलमान है, और छोटी सी बच्ची को दिखाया, कोई इश्क मोहब्बत की भी बात नहीं, कोई होली का त्यौहार है और वो लड़की जो है वो नॉन मुस्लिम है और वो बच्चे को मस्जिद तक छोड़ने के लिए जाती है, कितना वावेला मचा उसमें। यहाँ पे इतनी फिल्में बन रही है जमानों से जिसमें हीरोइन को मुसलमान और हीरो को गैर मुस्लिम दिखाया जा रहा है, उस पर मुसलमान रवादारी में भी अक्सरियत की राय को, अक्सरियत की रवादारी का मतलब भी दिखाया जा रहा है उसमें कि मुसलमान लड़की होगी और काफिर लड़का होगा। दूसरे जिनका मजहब हक नहीं है वो इसका एहसास कर रहे हैं, छोटा सा ऐड है तो उस पर इतना ज्यादा वावेला मचा दिया गया, तनिष्क ऐड आया बीच में उस पर इतना वावेला हुआ, तो उनको इतना एहसास है अपने मजहब के बारे में, और हमको इतना भी एहसास नहीं कि चलो कोई बना रहे तो कम से कम अपने बच्चे को तो बचाएं, हम घर में बैठ करके बच्चों के साथ बैठ करके फिल्में इस तरह की देख रहे हैं। इंशाल्लाह इस पे हम लोग और गुफ्तगू करेंगे, वक्त हमारा खत्म हो गया। मोहतरम नाजरीन, इर्तिदाद का मसला हमारे माशरे का बहुत संगीन मसला है, उसके बहुत सारे असबाब हैं, ऐसा नहीं है कि जिन असबाब को आज यहाँ पर डिस्कस किया गया असबाब इतने ही हैं, असबाब बहुत सारे हैं, और किसी भी मर्ज के इलाज का सबसे पहला मरहला ये होता है कि उस मर्ज के असबाब की निशानदेही की जाए, और वही हम अपने इस प्रोग्राम में कर रहे हैं। इंशाल्लाह ताला इस मौजू के हवाले से कुछ और बातें हमारे अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह ताला आएगी, तब तक के लिए हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। YouTube पर अगर आप हमें देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, और ये दीन का पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दीन की बात आम करने में iPlus TV की मदद करें, पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें